एक बड़े जंगल में एक छोटी चिड़िया और गिलहरी रहती थी। दोनों हर सुबह सूरज के साथ खेलती, बातें करती और अपने सपनों के बारे में बताती। एक दिन तेज आंधी, तूफान आया, पेड़ गिर गए और चिड़िया का घोंसला टूट गया। गिलहरी ने बिना सोचे अपने घर में जगह दी, उसे बीज और फल खिलाए। जब मौसम साफ हुआ, चिड़िया ने अपने पंख फैलाए और बोली, दोस्ती वही जो मुसीबत में काम आए। उस दिन से जंगल के सारे जानवर उनकी सच्ची दोस्ती की मिसाल देने लगे।